हेलो भाइयों, कैसे हैं आप लोग। आज फिर हम एक नई वीडियो लेकर आए हैं जिसमें हम आज आपको बताने वाले हैं एयर कार्टन के बारे में। आप ये जो देख रहे हैं एयर कार्टन, ये क्या है, बहुत आवाज़ कर रहा है। इसके अंदर से सीटी ऐसी आवाज़ें निकल रही हैं जैसे सीटी मार रहा हो। तो आज मैं इसको बारे में आपको बताऊंगा। हम इसको रिपेयर करेंगे, बताते हैं क्या प्रॉब्लम होती है जो आवाज़ मारता है। इस तरह की आवाज़ें निकलती हैं। चल रहा है बिल्कुल ठीक, कोई प्रॉब्लम नहीं चलने में। और इस तरह के एयर कार्टन आपने देखा होगा ऑफिस वगैरह के और रेस्टोरेंट वगैरह के एंट्रेंस डोर पे होते हैं, जो कि एयर को अंदर बाहर पास ना होने देते हैं। मक्खी वगैरह भी कोई अंदर बाहर ना जाए। और जो हमारे एसी वगैरह चलते हैं उसकी एयर को भी ये बाहर ना जाने देते हैं। मतलब एयर कटर, यानी कि इसका मतलब ये होता है कि एयर को काटने का। चलो तो इसको खोलते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ क्या प्रॉब्लम है, किस वजह से ये सीटी मारती हैं एयर कार्टन। तो वीडियो देखिए, आप पूरी, आपको पता चल जाएगा कि क्या प्रॉब्लम होती है। तो देखिए, ये जो आप देख रहे हैं इनके ब्लोअर के अंदर कितनी ज़्यादा डस्ट है। काफ़ी टाइम से ये खुला नहीं है और इस ब्लोअरों ने इतनी हवा खींच रखी है और उसी वजह से प्रॉब्लम हो रही है। हवा पास नहीं हो रही है और ब्लोअर सीटी मार रहे हैं। तो भाइयों, आपने देखा किस तरह इसके अंदर से डस्ट निकली है। कितना ज़्यादा कचरा ब्लोरों ने पकड़ रखा था। ब्लोर पूरे ब्लॉक थे। अगर इसी तरह की अगर आपके एयर कार्टन में आवाज़ आ रही है तो आप सोच लीजिएगा कि आपका जो एयर कार्टन है बिल्कुल ब्लॉक है, सर्विस उसका होना है। तो आज हमने इसकी ड्राई सर्विस यानी कि हमने इसे साफ़ किया था और प्रॉब्लम अगर आप सॉल्व हो गई है तो इसको पैक करते हैं और दोबारा से फिट करते हैं। और देखने में तो लग रहा था कि मतलब हमारा जो एयर कार्टन है बिल्कुल ठीक चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस तरह से जो आवाज़ें निकलती हैं वो यही प्रॉब्लम होती है। तो भाइयों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हम इसी तरह की वीडियो रेस्टोरेंट से जुड़ी अपलोड करते रहते हैं, A to Z मशीनों की। बाकी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में और नए पार्ट के साथ नई मशीन में। तो भाइयों, चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे।